हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आओ फिर जिले में आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। मौसम बदल चुका है, सर्दी की सर्द हवाएं सभी को परेशान करने में लगी हुई हैं। किसी का गला ख़राब है, सर्दी है, ज़ुकाम है, बहुत सी चीज़ें इस समय पर हो रही हैं, सभी के साथ हो रही हैं। सर्दी ज़ुकाम एक आम समस्या है जिसे एक बार हो जाए तो महीना भर निकल जाता है लेकिन आराम नहीं मिलता। ऐसे में आपको छोटा सा नुस्खा घर में कर लेना चाहिए डॉक्टरों की दवाइयाँ लेने से पहले। बहुत ही आसान है, करना केवल इतना है, चाय पत्ती की जगह जब आप चाय बनाते हैं, चाय पत्ती की जगह उसमें तेज पत्ते का पाउडर डाल दीजिए। जी हाँ, बहुत ही प्रभावशाली होता है ये तेज पत्ता। किचन में आम तौर पर चावल में, पुलाव में, इन सब में डलने वाला ये तेज पत्ता इतना बेनिफिशियल है कि आप सोच भी नहीं सकते। इससे मोटापा भी कम होता है। तो फिलहाल हम बात कर रहे हैं सर्दी ज़ुकाम की। सर्दी ज़ुकाम को दूर करने के लिए चाय पत्ती की जगह तेज पत्ते के पाउडर की चाय पीना शुरू कर दीजिए। दिन में 1 या 2 बार ज़रूर लीजिए। इससे क्या होगा, छींक आना बंद हो जाएगा, नाक बहना बंद हो जाएगा, सिर में दर्द होना बिल्कुल ही बंद हो जाएगा। ये ज़्यादातर सर्दी ज़ुकाम से रेशा बनता है और इस रेशे के कारण सिर में दर्द शुरू हो जाता है। तो केवल चाय पत्ती की जगह तेज पत्ते की चाय आप दिन में शुरू कर दीजिए। 1-2 बार ज़रूर लें, ज़रूर आजमाइए इसे। बहुत आसान है और बहुत कारगर नुस्खा है ये। आपको इससे फ़ायदा हो तो इसे अपने अपनों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि आज का जो ये समय है सभी के लिए बड़ा ही पेचीदा समय है। ठंड है, सर्दी है, बच्चों को भी लग जाती है, किसी को भी लग जाती है। तो आप छोटे से लेकर बड़ा बुज़ुर्ग तक इस चाय को बड़े आराम से बिना झिझक के पी सकते हैं। तो ज़रूर इसे आजमाइए। तो चलिए, आज के लिए छोटी सी ये जानकारी इतनी ही। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और बच के रहिए ऐसे सर्द मौसम से। तो अभी के लिए इतना ही। जय जिनेंद्र। थैंक यू ऑल ऑफ यू। The information provided on this channel is not given by a healthcare professional. Though each and every remedy shared in this channel has been tried by me, each and every one of us are different and might react differently to herbs. If in doubt, please contact a healthcare professional. Thank you.